Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. On behalf of the Center for Executive Education and IBA, I welcome all of you to the distinguished lecture on family business governance. It is indeed an honor to welcome an IBA alumnus, Ameed Riaz, one of our own, to the IBA as a distinguished lecture speaker. It is also a privilege to welcome Ameed Saab back to the IBA because he introduced us to the field of family business education along with Mr. Parimal Merchant. So we are very grateful to him for doing that. The journey with family business education at the CEE began in 2012. So it's been 5 years since we've been focused on family business education. And alhamdulillah, this October, we've begun a diploma in family managed business. And the first cohort will be graduating, inshallah, in the first week of Feb. So without much ado, I'd like to introduce the speaker to you. Ameed Riaz Saab was born in 1965, and he completed his schooling at the Karachi Grammar School. He followed this with a BBA honors from the IBA Karachi in 1988. He went on to become a Harvard Business School alum and has completed various business programs from other prestigious institutions like the IMD in Lausanne, Switzerland, and the Singapore Institute of Management. He is currently the Group Chief Executive of IMROS. Founded in 1949, IMROS is one of Pakistan's oldest family-owned business houses, with activities ranging from representation of overseas companies, trading of industrial raw materials, broadcast monitoring and media intelligence to FMCG, distribution and music. He began his professional career by selling milk and went on to sell music, then software, then chemicals, and finally information before assuming the role of GCO. Over the last 25 years, he has been actively involved in the field of music and acting, mainly on stage and very briefly on television. Over the last decade, Mr. Riaz has put in a lot of work to help try and realize the World Intellectual Property Organization's dream of setting up a performance right organization in Pakistan to try and regulate the rampant unauthorized use of music, both local and international, by the radio and television stations in the country. Alhamdulillah, this PRO is now in place. After completing the Leading the Family Business program at IMD Switzerland in 2004, it took him a total of 5 years to first convince his family business to acknowledge the need for and then get them to agree and sign off an acceptable final version of the Ashraf Riaz family constitution in 2009. Thank you for taking time out and the floor is yours. You're all from family businesses. Aap logo ko waise hi interest hai family business mein. Yeah. Oh, everyone. Excellent. अच्छा, okay. चलें good, अच्छी बात. क्योंकि मैं इस जंजाल में ऐसे फंसा था कि 2004 या 3 में, anyhow, one of our family elders suggested कि यार तुम जाओ और ये leading the family business का course करो जाए. अच्छा, हमको कुछ नहीं पता था ये क्या है. अच्छा, course हमने कहा यार ये तो मुसीबत है, ये तो फिर मतलब क्लासरूम और पढ़ाई और अच्छा ऐसे तो जान छुड़ाई थी इतनी मुश्किल से. खैर, मैं और मेरे कजन को पकड़ा के यार चलो हम चलते हैं, कुछ नहीं तो चलो एक फैमिली पे छुट्टी है ना, लेक जनीवा के साथ बैठेंगे, ठंडी हवा खाएंगे, नजारे देखेंगे, कुछ नहीं पता. खैर, वहाँ पहुँच गया. अच्छा, वहाँ जब पहुँचे तो 3-4 छोटे छोटे इंकशाफात हुए हमें. पहले तो ये कि देयर वर अबाउट 60-70 पीपल from all over the world, people from Brazil, from Saudi Arabia, from Pakistan, from Europe, lots of countries. And ye inkishaf hua ki regardless of the size of your business, regardless of your race, color, creed, regardless of the nature of your business,
जो लोग फैमिली बिजनेस में होते हैं और चलाते हैं ना, उनके मसाइल एक जैसे होते हैं सारी दुनिया में, क्योंकि सब इंसान हो, ठीक है। और मसलन दो सऊदी भाई थे वहां, जो जिनका मैं भूल रहा हूँ कोई बड़ा सा वो था, इलेक्ट्रॉनिक्स या डिस्ट्रीब्यूशन का बिजनेस था कुछ, और वो उनकी उम्रें होंगी 48-50 की लपेट में थे, एंड दोनों अपनी गाड़ियां सऊदी अरब से साथ लाए हुए थे अपने जहाज में डाले, और वो लुजान में घुमाते फिरते थे। खैर, वो क्लास में उन्होंने वावेला मचाया होता था कि जी हमारा मसला हल करें, हमारा मसला। तो जो प्रोफेसर था जॉन वॉर्ड, वेरी रिस्पेक्टेड फैकल्टी मेंबर, इंटरनेशनल फैकल्टी मेंबर, उसने कहा जी आपका क्या मसला है? दे सेड कि जी हम 48 साल के हो गए, हम दफ्तर जाते हैं आज भी, लेकिन हमारे अब्बा कंट्रोल नहीं छोड़ते। हमारे अब्बा 85 साल के हैं, वो माशाल्लाह से सेहतमंद हैं, रोज दफ्तर आते हैं, और हमें फोटोकॉपी के वाउचर, जो फोटोकॉपी के कागज सैंक्शन करने का वाउचर है ना, वो भी साइन करने का इख्तियार नहीं, अब्बा करते हैं सब कुछ। तो अब हम क्या करें, हम कहाँ जाए? सो द प्रोफेसर सेड कि अच्छा, ये व्हाई डू यू थिंक दिस इज सो, व्हाई डू यू थिंक योर फादर डजंट गिव अप कंट्रोल? सो दे सेड कि जी वो तो ऑब्वियस बात है, माय फादर थिंक्स कि वो उन्होंने स्क्रैच से शुरू की है चीज, खून पसीने से बनाई है, मेहनत की है, हम ना अनजाने में से बर्बाद कर देंगे, क्योंकि हमने तो वो मुश्किल वक्त देखा नहीं, वी वर बॉर्न इन द लैप ऑफ लग्जरी एंड रुइन। सो दे सेड कि देखो ठीक है, दैट इज वन रीजन, बट प्लीज अंडरस्टैंड दैट इज द थर्ड मोस्ट इंपॉर्टेंट रीजन व्हाई योर फादर डजंट गिव अप कंट्रोल, ओके। एंड देन दे सेड कि अच्छा तो फिर और क्या वजह है? दे सेड देखें आप समझने की कोशिश करें कि वो क्यों कंट्रोल नहीं छोड़। सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट रीजन दे सेड, वो बिजनेस लीडर्स, फैमिली बिजनेस लीडर्स जो कंट्रोल गिव अप नहीं करते, सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट रीजन वाज दैट दे सेड दे फील दे फील फाइनेंशियली इनसिक्योर, कि मैंने अगर तिजोरी की चाबी बेटे को दे दी ना तो मेरे हाथ में कुछ नहीं रहेगा, और क्योंकि उनको आदत होती है पैसे फंड्स फाइनेंस उनको जैसे भी वो करने। एंड देन दे सेड द मोस्ट इंपॉर्टेंट रीजन व्हाई दे डोंट गिव अप कंट्रोल इज, एंड दैट केम आउट इन साइकोलॉजिकल टेस्टिंग, वो किसी ने खुद से नहीं कहा, वो ये था कि दे फील साइकोलॉजिकली दे फील दे विल लूज देयर पोजीशन एज द हेड ऑफ द फैमिली। खाने की मेज पे तो दे विल स्टिल बी वो बैठेंगे एट द हेड ऑफ द टेबल, लेकिन जो बेटा होगा वो ही विल बी अल्फा मेल इन द फैमिली, ठीक है ना, विच दे इज नॉट ईजी फॉर देम टू एक्सेप्ट, ठीक है। तो उन्होंने कहा आप ये देख लें कि जो बिजनेस लीडर 60-65 साल की उम्र तक कंट्रोल नहीं छोड़ते ना, उसके बाद कंट्रोल छोड़ने का चांस जो होता है ना उसका जीरो, बिल्कुल जीरो। अब ये दोनों सऊदी भाई जो थे ये कहने लगे आप क्या बात कर रहे हैं, आपका मतलब है कि हम इंतजार करें? तो वो प्रोफेसर ने कहा हाँ ठीक है, उनका आपने मरवा दिया, हमने इतने पैसे दिए आपको, आप कह रहे हैं कि खैर क्या। तो द पॉइंट आई एम ट्राइंग टू मेक इज वन, द प्रॉब्लम्स आर वेरी वेरी सिंपल, ठीक है। एंड दूसरा जो इंकशाफ हुआ वो ये कि जी फैमिली बिजनेस का एक पूरा एवोल्यूशन का प्रोसेस होता है, ठीक है, जिसमें हम अभी आते हैं कि वो एक आदमी शुरू करता है, फिर तो उसके बच्चे दे फॉर्म लाइक सिबलिंग पार्टनरशिप, देन इट गोज इनटू अ कजन स्टेज, सो इट डिवॉल्व्स, एंड दीज चेंजेस आर वेरी सीरियस, दीज चेंजेस नीड टू बी मैनेज्ड, वरना क्या होता है आपको पता है बहुत सारे फैमिली बिजनेसेस कजन स्टेज में जाके ना फिर टूट जाते हैं, या उनकी शक्ल बदल जाती है, या कुछ हो जाता है नॉर्मली, एंड देयर वेरी फ्यू। और जो बाहर जाके एक और इंकशाफ हुआ कि देयर वर सम फैमिली बिजनेसेस देयर जो 600-700 साल पुराने थे, जो अब आज तक थे, 700 साल पहले शुरू हुआ था आज तक चल रहा था। कुछ फैमिली बिजनेसेस थे जिनके 200-250 मालिकान थे, काम कोई भी नहीं करता था उसमें, लेकिन दे हैड 250 ओनर्स, उनके ऑडिटोरियम में मीटिंग होती थी मैनेजमेंट से शेयर होल्डर की, और मैनेजमेंट रिपोर्ट जब देती थी तो 250 आदमी बैठ कर सुनता था, वो सब शेयर होल्डर थे, एक आदमी भी कंपनी में नहीं था। तो ये भी पता चला गया ऐसी चीजें भी होती हैं दुनिया में, ठीक है ना, वगैरह वगैरह वगैरह। तो देन द एंड दैट इज हाउ, और ये भी पता चला कि देखें गोइंग फ्रॉम सिबलिंग पार्टनरशिप टू अ कजन स्टेज समथिंग लाइक दिस, अभी हम इस पे आएंगे ये क्या है,
जिस जानवर का नाम है फैमिली कॉन्स्टिट्यूशन. ये इट्स नॉट अ मैजिक फॉर्मूला, इट्स नॉट मैजिक वॉन्ड कि भाई ये होगा तो सब ठीक हो जाएगा. नहीं, लेकिन ये जब आप बनाते हैं और इसको इम्प्लीमेंट करने की कोशिश, तो फायदा बहुत, बस ठीक है ना. तो पहले मैं जल्दी से आपको अपने बिजनेस के बारे में थोड़ा सा बता दूं कि किस स्टेज पे है मिशन के और इसकी बैकग्राउंड क्या है, बहुत जल्दी से, ताकि फैमिली नाउ एज इट स्टैंड द बिजनेस फैमिली और उसका थोड़ा सा एवोल्यूशन और फिर द कॉन्स्टिट्यूशन इटसेल्फ, ठीक है ना. तो ये बेसिकली शुरू हुआ था हमारे वालिद साहब ने इन 1949, उन्होंने ये हिम्मत करके एक छोटा सा कारोबार शुरू किया था. चलिए अगर आप पढ़ रहे हैं तो पढ़ रहे हैं, तो मैं आगे. एंड ही पास्ड अवे इन 74. ठीक है, हिस्ट्री ये है कि जी 49 में ये ट्रेडिंग कंपनी शुरू हुई थी, फिर 60s में ये लिवरपूल की कंपनी थी जी एथरटन, इनको 100 साल पुरानी इसके पाकिस्तानी इंटरेस्ट एक्वायर करके, तो कुछ एजेंसियां हाथ आ गई थी फॉर फूड कलर्स एंड फ्लेवर्स एंड स्टफ, तो इंडेंटिंग शुरू हुई थी. फिर 67 में ये हॉर्लिक्स यहाँ बनता था, वो लोग पैकअप करके जा रहे थे तो उनकी फैक्ट्री में इन्वेस्ट करके स्टार्टेड मैन्युफैक्चरिंग मिल्क फूड. एंड देन केमिकल डिस्ट्रीब्यूशन का बिजनेस शुरू हुआ था 72 में. फिर 85 में ये दूध की फैक्ट्री, दिस वाज स्पन ऑफ विद इन द एक्सटेंडेड फैमिली, लेकिन जो हमारी कोर फैमिली, हम तीन भाई जो हैं, उससे बाहर ये हमारे कजन्स और उनको दे एक्वायर्ड द मेजोरिटी शेयर, तो अब ये वो लोग चला गए. 94 में हमने ये खरीदी थी एक कंपनी म्यूजिक की कॉल्ड EMI पाकिस्तान, विच इज नाउ इज स्टिल द लार्जेस्ट म्यूजिक कंपनी इन टर्म्स ऑफ म्यूजिक आर्काइव्स इन पाकिस्तान. और फिर ये स्टॉक एक्सचेंज पे हमारे जो इंडस्ट्रियल रॉ मटेरियल ट्रेडिंग की कंपनी है, दैट वाज फ्लोटेड ऑन द स्टॉक एक्सचेंज. फिर मेरे बड़े भाई जो है 95 में, उन्होंने अपने 5 दोस्तों के साथ मिलकर एक ये दायरा शुरू किया था, सिटीजन फाउंडेशन, विच बिल्ड स्कूल, शायद आप इससे वाकिफ हो, और इनका काफी वक्त अब उसी में लगता. चंदन वी वेंट इन टू कंज्यूमर प्रोडक्ट डिस्ट्रीब्यूशन इन 2005 विद प्रोडक्ट्स लाइक विद एजेंट्स फॉर एनर्जाइजर, स्पॉन्टेक्स, हगीज एक्सेट्रा. अच्छा, ये this is a company that does basically does television ratings, is trying to come up with a transparent alternate system of television ratings. This is something you don't really need to go into. It's lambi kahani kabhi aaram se samjhayenge. Basically jo duniya bhar mein kya hota hai ki radio pe jab koi gana bajta hai to us jiska jo us gaane ka malik hota hai usko paise milte hain. पाकिस्तान में गाना नहीं मिलता, पाकिस्तान में सारे रेडियो स्टेशन मुफ्त में बजाते हैं 24 घंटे को, मगर अब दैट विल चेंज होपफुली. वायलेटिंग यस इंशाल्लाह, अभी तक एक गाना नहीं दिया किसी ने, लेकिन ये कि देंगे इंशाल्लाह. तो दे तो कंज्यूमर प्रोडक्ट्स में वी अपॉइंटेड एजेंट फॉर हगी और व्हाटएवर. तो इस वक्त टू सम इट अप, देयर इज इंडस्ट्रियल रॉ मटेरियल्स एंड there is music and range of consumer product distribution nationwide, and these are German designed consumer electronics and television ratings. हाँ खैर, अब काम की बात कहें ना, अब हम एक हमारे वालिद साहब थे, अब हम तीन भाई, ठीक है, ये हमारे सबसे बड़े भाई हैं, ये दरमियाने भाई हैं, और ये वो मैं हूँ, कौन है. हमें मेरे हिसाब से इन टर्म्स ऑफ मैनेजिंग फैमिली बिजनेसेस एंड एवोल्यूशन में फायदा ये हुआ कि मैं उसे छोटा, सो आई एम काइंड ऑफ ऑलमोस्ट लाइक अ ब्रिज बिफोर द नेक्स्ट जनरेशन, व्हिच इज नाउ काइंड ऑफ फीलिंग इट्स वे इनटू द बिजनेस. तो अगर क्योंकि इनके जो बेटे हैं, हम सबके वो मेरे दोनों बड़े भाइयों के जो बेटे हैं वो सबसे छोटे बच्चे हैं, ह्यूज एज गैप बिटवीन द सन्स एंड द फादर, ठीक है ना. और
तो इनके चार बच्चे हैं, मेरे दो हैं और इनके दो बच्चे. ये मैं सब क्यों बता रहा हूँ, ये जब कॉन्स्टिट्यूशन के उस पर आएंगे ना तो दिस विल बी रेलेवेंट. ठीक है, और इनको देखेंगे कि हाँ मतलब काम करते करते 40-50 साल. अब देखिए दो तीन चीजें बिफोर वी गेट इनटू दैट, दो तीन बुनियादी उसूल है. पहली बात तो ये कि देखें खानदान एक्सपोनेंशियली बढ़ते हैं, खानदान बहुत तेजी से बढ़ते हैं, धंधे उतनी तेजी से नहीं बढ़ते. ठीक है, क्योंकि अनलेस योर माइक्रोसॉफ्ट जो सम लॉटरी लग गई आपकी, कोई ऐसा आपने कारोबार शुरू किया जो स्काई रॉकेट कर गया और नौ मिली. ठीक है, सो फैमिली मेंबर ग्रो फास्टर देन द बिजनेस कैन एक्चुअली केटर टू. दूसरी चीज क्या होती है कि हर सक्सेसिव जनरेशन की फैमिली लाइफस्टाइल एक्सपेक्टेशन बढ़ जाती है, एंड दे आर यूज्ड टू अ बेटर लाइफस्टाइल देन द प्रीवियस जनरेशन. बिकॉज अब जैसे हम जब छोटे थे हमारे घर में एक एसी होता था जो हमारे वालदैन के कमरे में होता था और एक ड्राइंग रूम होता था, और जब बहुत गर्मी होती थी तो हमें इजाजत मिलती थी कि भाई या तो वालदैन के साथ सो जाओ या वहां सो जाओ. अब हमारे बच्चे जो हैं वो सब उन्होंने आंखें खोली अपने इंडिविजुअल बेडरूम में, सबके पास एसी और देखी दुनिया ऐसी. ठीक है ना, तो उससे ये मुराद है. और लेकिन कारोबार जो है वो एक खास लाइफस्टाइल के एक लिमिटेड नंबर ऑफ हाउसेस चला सकता है. लेकिन अगर फॉर एग्जांपल आपका कारोबार एक खास लाइफस्टाइल के तीन घर चला सकता है तो उसके लिए आठ चलाना बहुत मुश्किल हो जाता है, और फिर 12 चलाना है, 16 चलाना है, बिकम वेरी डिफिकल्ट. So all these things you just keep in mind. आगे this will be relevant. ठीक है ना. और business के खानदान एक काम ये करते हैं कि वो सारे अंडे normally एक टोकरी में डाले होते हैं, और they are completely most business families are completely financially dependent on the business. उससे बाहर जो है ना उनका कुछ जो चीज चाहिए होती है business से खींचते हैं, because like I said सारे अंडे एक टोकरी में डाले होते हैं. ठीक है ना, तो ये आपकी देख लें एक फैमिली, उसमें से फिर देयर इज अ बिजनेस फैमिली, दिस इज योर लार्जर फैमिली, और देन देयर इज अ पोर्शन ऑफ दैट फैमिली व्हिच इज पार्ट ऑफ द बिजनेस. ठीक है, देन इफ यू लुक एट द एवोल्यूशन, एक साहब ने कारोबार शुरू किया, पहली जनरेशन के ओनर, स्ट्रॉन्ग एडहेरेंस टू फैमिली वैल्यूज, स्ट्रॉन्ग फैमिली, वहां बेगम को भी चले, उन्होंने को सिग्नेटरी रख लिया अपने साथ ये वो, और एक धंधा शुरू कर दिया. ठीक है, उसके बाद बच्चे आए, देन देयर इज अ सिबलिंग पार्ट ऑफ अ सेकंड जनरेशन ओनर्स. ठीक है ना, अगेन रीजनेबली स्ट्रॉन्ग एडहेरेंस टू फैमिली वैल्यूज एंड फैमिली बॉन्ड. ठीक है, भाई बहनों में वो भी होता है, एका भी होता है, लड़ाई भी होती है, झगड़ा भी होता है, तो वो थोड़ा थोड़ा ना वो पैदा होना शुरू हो जाती है चीजें. न्यू नीड्स आ जाए, कोई कहता है भाई मैं तो ये चाहता हूँ, मैं इस तरह से करना चाहता हूँ, ये कहता है. फिर क्या होता है सिबलिंग पार्टनरशिप में, ये देखो फिर हो जाती उनकी शादियां. ठीक है, एंड देन अगेन डॉटर्स इन लॉ कम इन, सन इन लॉज कम इन, इट्स अ पीरियड ऑफ चेंज अनसर्टेनिटी. अभी आप सेकेंड जनरेशन में है. ठीक है, अब किसी की शादी हो गई किसी ऐसी खातून से जो बहुत एम्बिशियस हैं, और वो कहती हैं नहीं भाई तुम्हें तो बहुत आगे बढ़ना है, और तुम्हें तो सोसाइटी में भी आगे बढ़ना है, और तुम वी डोंट नो व्हाटएवर. ठीक है, तो सो देन थिंग्स स्टार्ट गेटिंग कॉम्प्लिकेटेड. उसके बाद इट गोज टू अ कजन स्टेज एंड देन इट रियली गेट्स कॉम्प्लिकेटेड, बिकॉज फिर बहुत ज्यादा कंफ्लिक्टिंग व्यूज आनी शुरू हो जाती हैं, सबको एक खास लाइफस्टाइल भी चाहिए होता है, फिर ये चीजें शुरू हो जाती हैं. मैंने ये नहीं कह रहा कि आपके खानदान नहीं होता, जनरली बात कर, ये चीजें शुरू हो जाती हैं कि भाई कोई कहता है कोई अपने मियाँ से कि यार तुम तो सुबह 8 से रात के 8 तक लगे रहते हो, वो कजन तुम्हारा 11 बजे दफ्तर आता है, 4 बजे गोल्फ खेलने चला जाता है, पैसे तुम दोनों को एक बराबर मिलते हैं, तुम अब्बा से बात करो तुम्हें ज्यादा पैसे, ये क्या बात है, सारा काम तुम करते. ठीक है, एटसेट्रा एटसेट्रा एटसेट्रा. तो ये जो ट्रांजिशन है फ्रॉम सिबलिंग्स टू कजन, दिस नीड्स टू बी मैनेज, क्योंकि जब तक आप से 3-4 भाई हैं बहने तब तक फिर भी एक वो रहता है. ठीक है, बट कजन स्टेज में इट गेट्स
like I said, it gets difficult. So you need to manage this transition, ठीक है? Because सबके सब में सबके अलग एजेंडे शुरू हो जाते हैं, अपने सवालात होते हैं सबके सब में. और हमारे यहाँ ये भी मसला है, जिसमें मैं और डिटेल में आगे आऊंगा कि हमारे कल्चर में ना अब बड़ों के सामने, चाहे वो आप उनका अदब करें या उनसे डरें या वैसे ही, चिल्ड्रन आर नॉट इनकरेज टू से देयर माइंड, तो उनको इतनी आदत नहीं होती बड़ों के सामने ज्यादा बात करने. या तो कोई मसले मसाइल अगर हैं, कोई दिल में बात है, पुड़ रहे हैं किसी चीज पे, वो इतने आराम से मुंह पे लाई नहीं जाते, क्योंकि वो पूछते हैं कि भाई कोई मसला है तुम्हें? नहीं जी. बता दो कोई मसला है तो? नहीं जी. ठीक है. एंड देन दैट कॉम्प्लिकेट्स थिंग्स इवन फर्दर. सो व्हाट द कॉन्स्टिट्यूशन डज इज बेसिकली इट जस्ट ट्राइज टू गिव बेसिक बिजनेस करने के तौर तरीके, रिम्यूनरेशन, रिवॉर्ड पर कैसे, मैं भी कम टू इट इन डिटेल, आपको वो बेहतर हो जाएगा. तो ये तो सिर्फ उसका एक पेज है. कहने का मकसद ये है कि दो, हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है ये दो हिस्सों में है. एक तो स्टेटमेंट ऑफ प्रिंसिपल्स, कि आइंदा जनरेशन अगर पढ़ें तो समझ जाएं कि यार हमारा बेसिक बिलीव्स क्या है, और फिर बिजनेस का स्ट्रक्चर क्या है, रिटायरमेंट पॉलिसी क्या है, पॉलिसी प्रॉफिट की डिस्ट्रीब्यूशन की क्या है, वगैरह वगैरह. लेकिन बिफोर वी गेट इन, ये मैं आपको बता दूं कि ये चीज मुझे 5 साल लगे थे, ठीक है, पहले अपने भाइयों को कन्विंस करने में कि वी नीड दिस. सर क्या जरूरत है? प्रॉब्लम ही कोई कोई प्रॉब्लम है नहीं है तो व्हाई डू वी नीड दिस? व्हाई डू वी हैव टू गो थ्रू दिस एनी प्रोसेस? चल तो रहा है, सब ठीक तो है, मसला क्या है? उस स्टेज से लेके होते होते करते, बिकॉज यू सी, ये अगर आपको ढंग से इसको बनाना है तो इट्स अ डॉक्यूमेंट यू हैव टू रियली बिलीव इन, इट हैज टू कम फ्रॉम द हार्ट. वरना तो आप गूगल करें, आपको 50 मिसालें मिल जाएंगी इंटरनेट पे, एक उठाएं उसको छाप दें तो भर दें उसमें, वो ठीक है, कॉन्स्टिट्यूशन बन जाए. लेकिन अगर आपको जेन्युइनली एक ऐसी चीज बनानी है जो आपके ख्याल में जिसमें future generations can also believe in and understand and is something that you truly agree on, everyone agrees on, ye nahi hai ki ek keh raha hai ki nahi yaar isme maza nahi aa raha, wo karne mein literally mujhe 5 saal lage. Aur ye jaan lewa kaam hota hai, itna aasan kaam nahi hota. It's a trial by fire, kyunki jab aap baithte hain na isko banane ke liye aur aapas mein baat shuru karte hain to aahista aahista phir aisi cheez, ek to things you've kept bottled inside, जो आपने mention नहीं की कभी लेकिन आपको सता रही है, वो आहिस्ता आहिस्ता बात, जो हमने जब शुरू किया था शुरू में तो यार के अच्छा कैसे करें, बहुत संभल के फूंक फूंक मार के कदम रखना पड़ा, ये देखना पड़ा यार कोई ऐसी चीज ना कह दें और नाराज ही ना हो जाए अगला, और वॉट इफ फटा ही ना हो जाए कोई, तो फिर होते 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 मसलन, टू गिव यू वन एग्जाम्पल, One of my brothers said के again, जब थोड़े हम रिलैक्स हो गए और बातें खुलनी शुरू हुई और जेन में जो था वो बाहर आना शुरू हुआ. अब एक हमारे भाई, उन्होंने कहा कि मैं असली मिसाल दे रहा हूँ कि he doesn't mind, वो खुद देते हैं ये मिसाल. He said कि भाई मेरे 4 बच्चे, तुम्हारे 2 बच्चे, ठीक है, अब फर्ज करो तुम्हारे पास भी 100 रुपए हैं, मेरे पास भी 100 रुपए, और हमारे पास ये 100-100 रुपए हमारे बच्चों को मिल जाएंगे, तो तुम्हारे 2 बच्चों के पास 50-50 रुपए होंगे, मेरे हर बच्चे के पास 25 रुपए होंगे, तो मेरा बेटा जब तुम्हारे बेटे के साथ बैठेगा तो उसके पास दुगने पैसे होंगे मेरे बच्चे, तो सही नहीं है, तो बराबर होना चाहिए कजन्स, क्योंकि कजन्स हैं, भाई हैं, वो तो बच्चे हैं, तो देन व्हाट यू डू, आप क्या, अच्छा बराबर होना चाहिए तो क्या फिर हम आपको 200 दें, तो फिर आप 50-50 करेंगे, फिर और वो कहां तक जाएगा, अच्छा उसके बाद क्या होगा, उनके जो बच्चे होंगे तो फिर वेड यू क्योंकि आपको 200, आपके 200 करें कैसे, बाहर से तो नहीं ला सकते कुछ और जो है उसको, फिर तो देन इवेंचुअली थिंग्स लाइक दिस, देन इवेंचुअली वी रियलाइज्ड कि यार इसका कोई हल नहीं है, ही नहीं हो सकता, तो जो है सो है. द पॉइंट इज यू, अब आप किस जनरेशन तक जाके कहेंगे कि बराबरी होनी बराबरी, क्योंकि हमारा बहुत वो है कि यार बराबर बराबर कोशिश करते हैं बराबर, तो इस किस्म की चीजें इतने आराम से बाहर नहीं आती, फिर आती हैं, फिर उनको टैकल करना पड़ता है, फिर अगले कदम पे जाना पड़ता है, फिर कुछ इश्यूज आते हैं. तो द ओनली पॉइंट आई एम ट्राइंग टू मेक इज इट्स नॉट एन इजी थिंग टू डू.
it's difficult. But अगर आप उसमें believe करें कि नहीं यार ये करना है और नेक नियति से करना, इसलिए नहीं करना है कि आप किसी का हक मारे हैं ये करें, तो वो अल्हम्दुलिल्लाह हो जाता। तो हमने किया ये कि उसके दो हिस्से बनाए। एक हिस्से में हमने जो भी our set of principles, whatever they are, it's a very personal thing, ये आपके ऊपर है, whatever you believe in, उसमें डाल सकते हैं। So, what are our thoughts on ethics? अब मैं पूरा constitution खोल के उसमें, it gets very boring, pages and pages of text. We can go into that later. But, so our ethics, basically, business ethics and generally ethics about life, हमारी सोच क्या है? अच्छा, फिर current business को manage करने के बारे में हमारे principles क्या हैं उस सोच के? उस पे एक सेक्शन है। फिर ये कि हम कोई नया बिजनेस अगर कोई शुरू करेंगे या कोई चीज अक्वायर करेंगे तो उसके लिए हमारे क्या ख्याल आते हैं, क्या तासुरात हैं, क्या जैसे हमारा एक ये है कि जी हम मैन्युफैक्चरिंग में नहीं जाएंगे, हमारा वो स्किल सेट ही नहीं है मैन्युफैक्चरिंग, वी मोर सर्विस ओरिएंटेड एंड वी रियलाइज दैट एंड अंडरस्टैंड दैट एंड वी नो कि मैन्युफैक्चरिंग के लिए एक अलग माइंडसेट चाहिए। तो हमने ये फैसला किया कि यार इससे दूर ही रहो, क्योंकि एक दो दफा कोशिश की तबीयत साफ हो गई, ठीक है, तो हमने कहा कि यार इसमें जाने ही नहीं, ठीक है, फाइन। देन व्हाट आर आवर बिलीव्स अबाउट वेल्थ एंड मैनेजमेंट ऑफ दैट वेल्थ, देन आवर थॉट्स अबाउट आवर फैमिली, यू नो, इसमें इस किस्म की चीजें भी है कि यार देखो जब बात करो किसी से तो कोशिश करो कि बहुत ज्यादा ऊंची आवाज में या बहुत ज्यादा अग्रेसिवली नहीं बात, ठीक है ना, वगैरह वगैरह। फिर आवर थॉट्स अबाउट द एम्प्लॉयज, कि उनको हम कैसे देखते हैं, उनके वेलफेयर के लिए क्या करना चाहिए वगैरह। देन प्रिंसिपल्स मीन प्रिंसिपल्स जो कि जिनसे हम डील करते हैं, हाउ विल वी डील विद आवर प्रिंसिपल, थिंक अबाउट देम, ठीक है ना। देन ऑफ कोर्स आवर कस्टमर्स इन ऑल बिजनेस एरियाज, हाउ डू वी शुड बी ट्रीट आवर कस्टमर्स एंड हाउ विल वी डील विद द गवर्नमेंट, जो भी जितना भी वास्ता पड़ता है हुकूमत से उसके बारे में हमारे क्या प्रिंसिपल है, और एंड ऑफ कोर्स सोसाइटी एट लार्ज के भाई हाउ डू वी प्लान टू गिव बैक टू सोसाइटी। तो दैट इज वन से वन सेक्शन ऑफ दिस कॉन्स्टिट्यूशन। और जो दूसरा सेक्शन है वो है कि जी ये सारा बिजनेस इसका स्ट्रक्चर क्या होगा और ये चलेगा कैसे, ठीक है। तो हमने ये किया है कि एक हमारा सबसे ऊपर एक ओनर्स का बोर्ड है जिसमें इस वक्त हम तीन भाई, ठीक है ना, एंड will elect one chair for 3 years. Now the role of the owners board is to appoint the group chief executive, theek hai, and to oversee the activities of the businesses. And upon AC is advisory council, wo main aapko samjhata hu kya hai. And oversee the activities of the family council, the family council pe bhi aate hain. And not hands-on management. Owners board ka kaam hands-on management nahi hai. Aur wo usme ghusenge bhi. हाँ, मैं क्योंकि उस पर भी बैठता हूँ और जीसी हूँ तो मुझे घुसना पड़ता है, बट द ओनर्स बोर्ड विल जस्ट ओवरसी, ठीक है। उसके बाद ग्रुप सीईओ, ओनर्स बोर्ड अपॉइंट्स ग्रुप सीईओ, प्राइमरली अशरफ एआरएफ इज अशरफ एआरएफ फैमिली, प्राइमरली अशरफ एआरएफ फैमिली मेंबर हु इज केपेबल विलिंग एंड हैज द नेसेसरी स्किल। इस पे हमारा बहुत वो है कि देखे भाई हम ये कारोबार किसी ऐसे शख्स को नहीं पकड़ा रहे खानदान के जो उसको चला ना सके, सिर्फ इसलिए कि वो बड़े भाई का सबसे बड़ा लड़का है तो उसका हक बनता नहीं, बादशाहत नहीं है। और ये कि द पर्सन हैज टू बी फर्स्ट ऑफ ऑल केपेबल ऑफ रनिंग इट, सेकेंडली विलिंग टू रन इट, बिकॉज ये काम ये दिस इज अ 24/7 365 डे ईयर जॉब, तो आपको आपको विलिंगनेस इसमें बहुत जरूरी, ठीक है। और आखिरी चीज ये कि यू हैव टू हैव द नेसेसरी स्किल सेट, ठीक है, अगर फैमिली मेंबर है, विलिंग है, कैपेबल है, वो क्योंकि उसकी सेल्स और मार्केटिंग की बैकग्राउंड का चलो उसका फाइनेंस अकाउंटिंग कमजोर है, वो उसको पढ़ा देंगे सिखा देंगे, लेकिन उसके पास इसको चलाने के लिए स्किल सेट होना चाहिए, ठीक है। और एंड देन दीज आर जस्ट सम एग्जांपल केपीआईज वी डू के भाई आप यू विल इंश्योर के 3 साल का रिप्रेजेंटेटिव आरओई विल बी 10-15% ओवर काइबोर्ड एटसेट्रा एटसेट्रा टू इंश्योर दैट टॉप लाइन रेवेन्यू कम्स फ्रॉम योर बिजनेस, दिस आर जस्ट बिजनेस थिंग्स। सो वी हैव एन ओनर्स बोर्ड एंड वी हैव अ ग्रुप सीईओ,
यू आइडियली खानदान में से ही होना चाहिए, अगर नहीं है तो फिर आप किसी को बाहर से लाए, लेकिन फिर वो उसके अलग रूल हैं कि अगर कोई बाहर से आएगा तो क्या होगा. एंड देन देयर इज एन एडवाइजरी काउंसिल, जो कि ऐसे लोग जिनकी ओपिनियन हम वैल्यू करते हैं, हमारे बुजुर्ग, हमारे और सम इवन सम एक्स रिटायर्ड बिजनेस एसोसिएट्स, जिनको यू नो हु कैन गिव यू एन इंडिपेंडेंट कॉन्ट्रीब्यूशन एंड एडवाइज यू. अच्छा, फिर इस कॉन्स्टिट्यूशन में हमने क्या किया है, मसलन फैमिली एम्प्लॉयमेंट पॉलिसी के, यार खानदान के लोग इसमें आएंगे कैसे इस बिजनेस, हम उनको हम उनको चलो 15 साल की उम्र से आहिस्ता आहिस्ता इंक्लूड करना शुरू करेंगे, किसी फैमिली मीटिंग में बिठा लेंगे, ये करेंगे वो करेंगे, फिर उनको बाहर, इसमें तो बहुत सारी चीजें दैट दे विल फर्स्ट हैव टू वर्क आउटसाइड द बिजनेस, व्हिच इज नॉट एन इजी थिंग, बट फर्स्ट हैव टू वर्क आउटसाइड द बिजनेस फॉर अ कपल ऑफ इयर्स फॉर अनदर कंपनी, इंडिपेंडेंट कंपनी, एंड देन कम इन आइडियली. हाँ, अगर वो उस कंपनी में जाके आ नहीं ना चाहे वापस तो फिर देन टू बैक. ओके, देन फिर ये है ओनरशिप एंड सिक्योरिटी एंड पासिंग ऑन द ओनरशिप टू द नेक्स्ट जनरेशन. इसमें हमने ये कुछ चीजें डाली हुई है कि मसलन जो सीनियर मेंबरान है वो सोचें कि वो अपनी 65वीं सालगिरह तक ना अपनी वेल्थ का एक सब्सटेंशियल पोर्शन दे दें बच्चों, यू नो डोंट कीप हैंगिंग ऑन, इट्स समथिंग फॉर देम टू कंसिडर, दे डोंट हैव टू, यू आर नॉट फोर्सिंग देम टू डू इट, बट यू सजेस्ट कि आप इसके बारे में सोचें, ठीक है ना. और आप फैमिली के शेयर्स खानदान से बाहर किसी को नहीं बेच सकते, ठीक है ना, वगैरह वगैरह. रिटायरमेंट में ये है कि रिटायरमेंट से पहले मुराद क्या है, रिटायरमेंट से रिलिंग्विशिंग ऑफ जॉब लाइन रिस्पॉन्सिबिलिटी एंड हैंड्स ऑन मैनेजमेंट से आप रिटायर हो गए बेसिकली, ठीक है. विल रिटायर एट देयर प्लेजर, हाउएवर दे will tell the others before they plan to retire, and they will continue to comment on in a philosophic way upon for as long as they want, as long as their body and mind allows it. ठीक है ना. अब एक हैं, अगर फर्ज करें खानदान के कोई सीनियर मेंबर जो who's gone senile, suppose, so what do you do? अगर वो if he has a vote, he's sitting there on the board, but he's lost it mentally. So how do you deal with that? ठीक है ना. तो we kind of इस किस्म की चीजें हमने इसमें वो डाली हुई है. अच्छा, प्रॉफिट डिस्ट्रीब्यूशन पॉलिसी क्या है? मोटी मोटी हमारी ये है कि भाई 70-75% जो कंपनी का प्रॉफिट है टू स्टे इन द कंपनी एज रिटेन्ड अर्निंग्स, ठीक है, बिकॉज बिजनेस नीड्स मनी टू रन ऑफ कोर्स फॉर कैश फ्लोज टू मीट इट्स लायबिलिटी एटसेट्रा एटसेट्रा. 15-20% डायरेक्टरान डिविडेंड्स ले सकते हैं और 10-15 आई मीन दीज आर जस्ट गाइडलाइन रेशियोज, दे आर नॉट सेट इन स्टोन. और 10-15% गोज बैक टू द एम्प्लॉइज एज परफॉर्मेंस रिलेटेड बोनसेस एटसेट्रा एटसेट्रा. अच्छा, देन देयर इज अ सेक्शन विच डील्स विद कि भाई अगर खानदान का कोई आदमी एक बिजनेस प्रपोजल लेके आता और मेरा बेटा कहता जी मैं तो जी मोबाइल फोन मंगाऊंगा चीन से और बेचूंगा, तो हाउ डू यू डील विद समथिंग लाइक दैट, ठीक है. देन देयर आर क्लियर गाइडलाइंस कि अच्छा यू वांट टू स्टार्ट अ बिजनेस देन दिस इज व्हाट यू हैव टू डू. पहली बात तो ये कि हम अगर उसमें इन्वेस्ट करते हैं एज अ बिजनेस हाउस देन वी नीड एन एग्जिट स्ट्रेटजी एज वेल आउट ऑफ दैट बिजनेस इफ वी डोंट वॉन्ट टू स्टे इन इट. ऑल्सो इट हैज टू फिट विद द ओवरऑल फिलोसफी ऑफ द ग्रुप. एंड एक की आइटम इसमें ये कि जो खानदान का बाशिंदा ये बिजनेस शुरू करना चाह रहा है ही हैज टू मैनेज इट हिमसेल्फ और हरसेल्फ. ये नहीं है कि आपने बिजनेस शुरू किया एक मैनेजर को पकड़ाया और खुद बहामास में बैठे आप वहां से स्काइप से चला रहे. यू हैव टू डू इट योरसेल्फ, यू हैव टू मीट सर्टेन गोल्स, यू हैव टू डिलीवर सर्टेन डिलीवरेबल एटसेट्रा एटसेट्रा. अच्छा, डिस्प्यूट्स का क्या होगा? झगड़ा हो जाता फिर क्या होगा? खानदान में बिजनेस झगड़ा ना होता पर्सनल देन. सो इसके भी वो है कि ओनर्स बोर्ड विल
try and mediate. Before taking the legal route, there's a whole prescribed things that you should go through before you actually take the other person to court. अच्छा सेल ऑफ बिजनेस है समवन सेज के जी बस बहुत हो गया मैं तो बाय मी आउट मैं तो जा ठीक है ना फिर क्या होगा यू नो सो यू कांट सेल शेयर्स आउटसाइड द फैमिली कांट टू दिस कांट टू दैट देन देयर इज अ फैमिली काउंसिल व्हिच इज अगेन टू फॉस्टर हार्मनी विद इन द फैमिली किसी को कोई ग्रीवेंस है इवन ऑन अ पर्सनल लेवल उसके लिए या ये कि फिर ये भी कोशिश करती है फैमिली काउंसिल के भी कम से कम दो साल में एक बार कोशिश करें कि सारे खानदान को जमा करें एक जगह फॉर अ डे एंड हम फॉर एग्जांपल अगर खानदान में किसी की शादी है किसी क्लोज रिलेटिव सब आए होते हैं तकरीबन तो उसको मौके को यूज करें दिन में ये हम अब ये तो मैं नहीं कहता ये हम करते हैं वी हैव डन दिस मे बी थ्राइस इन दीज 2009 में बना था ना हाँ तब से अब तक दो या तीन दफा कर पाया और उसमें ये कि उनको बिठा के बताते हैं कि यार देखो ये दिस इज द बिजनेस दिस इज व्हाट इट्स डूइंग दिस इज वेयर इट स्टैंड्स दिस इज द ताकि उनको किसी को वो भी ना हो ना फॉल्स एक्सपेक्टेशंस कि भाई एक्चुअली ये है ये हमारे पास 175 रुपए ठीक है ये ऐसे ऐसे ओनरशिप इसकी ऐसे ही ऐसे बटी पता चला भी कोई किसी का इंतकाल हो गया अब उसके बच्चे कह रहे हैं कि यार ये तो आप पैसे खा रहे मार बाकी ये तो हमने तो सोचा था हमको 500 रुपए मिलेंगे आप तो कह रहे हैं ही 50 रुपए बाकी पैसे का है अरे भाई कौन से बाकी नहीं नहीं हमें तो ताकि इस किस्म की चीजें ना मिनिमाइज हो ठीक है तो सवालात तो आपके आई एम श्योर होंगे बिफोर दैट वी ऑल्सो डन अ कपल ऑफ अदर थिंग्स मैं आपको बताता हूँ हाउ डू आई क्लियरली लेड आउट इज जो कि हमेशा बहुत खानदानों में मैंने देखा है वो बोन ऑफ कंटेंशन होता है कि भाई पैसे कितने कौन ले ठीक है ना तनख्वाह आधे लोग लेते नहीं क्या टैक्स कटेगा ये होगा होगा तो कई खानदानों में ये होता है कि यार वो चलो उसका खर्चा ज्यादा है उसके बच्चे ज्यादा है वो ज्यादा पैसे लेता है कोई बात नहीं हमारी जरूरत कम है हम कम ले लेते हैं ठीक है बट इट कॉजेज डाउन द रोड कॉजेज लॉट ऑफ प्रॉब्लम्स ट्रीटेड वॉज हमारे यहाँ भी ये होता था कि भाई कभी आप देखें इसमें हाँ Oh, it's not coming there. No wonder. So, एक तो ये कि एक लमसम अमाउंट मिलेगा हर महीने जिससे आप घर के स्टाफ की तनख्वाहें घर के किचन एक्सपेंसेस अपने घर के इंटरनेट का बिल अपने चौकीदार की सह वगैरह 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 वो आप उससे करें ठीक है और दफ्तर आपके फला फला खर्चे उठाएगा आपकी गाड़ियों में पेट्रोल दफ्तर देगा गाड़ियां आपकी देगा दफ्तर गाड़ियों की इंश्योरेंस दफ्तर देगा और आपको साल में एक छुट्टी मनाने के लिए आपको और आपकी बेगम को एक दुनिया में कहीं भी एक बिजनेस क्लास टिकट मिलेगा और आपको एक अलाउंस मिलेगा छुट्टी मनाने ताकि इसी वरना क्या होता है कि जी वो तो छुट्टी पे गए वो तो बिजनेस क्लास में गए हमें आप इकोनॉमी में ले जा रहे हैं वो तो जी स्पेन में फला होटल में ठहरे थे और हमें यहाँ क्यों ठहरना पड़ रहा है तुम्हारा कजन तो वहां ठहरा था यू नो व्हिच इज ओनली नेचुरल दैट दैट इज स्टफ व्हिच हैपेंस इन एवरी बिजनेस मैन सो इफ यू डू स्टफ लाइक दिस देखें इससे फायदा क्या होता है कि एक तो क्लैरिटी मिल जाती है सब अब खानदान का कोई बच्चा है जो बिजनेस शुरू करना चाहे उसको पता है कि यार मुझे पहली बात तो ये मैन्युफैक्चरिंग में तो ये पैसे नहीं देंगे हाँ दूसरे ये कि मुझे अगर बिजनेस शुरू करना है तो मुझे कम अज कम मुझे खुद चलाना होगा मुझे इस किस्म का रिटर्न देना होगा नो अकाउंटेबिलिटी देयर समथिंग नोन एज रिटर्न इन ऑन इक्विटी जो पैसा लगा रहा है उसको इतना रिटर्न मिलना चाहिए तो इन सब चीज़ों का मुझे ख्याल रखना पड़ेगा बजाय इसके कि यार जैसा होता है कि चलो यार ये बेटा एडवर्टाइजिंग पढ़ के आया है इसको एडवर्टाइजिंग एजेंसी खोल दो अच्छा ये जो है ये कुछ और करके आया ये कहता है सोशल काम करना चलो एक एनजीओ शुरू करा दो एंड देन बिजनेस फैमिलीज विल गो इनटू स्टफ एंड विल मशरूम एंड देन
normally, creates a big mess. So, this A ke kharche aap log khud karenge, aur aap daftar jo list B hai niche, wo kharche aapke daftar dega, khatam. Maslan ye, jo aapko keh raha tha, kitchen expenses, car salaries, domestic loans, advances, all personal, international travel, payment of domestic internet, cable TV, blah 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 blah. और ये सब आप खुद करेंगे और दफ्तर आपके इनकम टैक्स रिटर्न्स फाइल करेगा, बिजली के बिल देगा, यू नो गाड़ियों के चालान भरेगा, क्लब मेंबरशिप्स देगा, मेडिकल बिल देगा वगैरह. सो द एसेंशियल थिंग इज जस्ट टू रिमूव एम्बिग्विटी. तो एनी हाउ कहने का मकसद ये है कि जैसे मैंने कहा, ये चीजें बगैर किए भी लोग चलते रहते हैं, चलाते रहते हैं, कोई ऐसी बात नहीं. मगर ये कि इनसे सिर्फ ये होता है कि थोड़ी लाइक आई सेड इन अ कज़न स्टेज क्लैरिटी मिल जाती है उनको थोड़ा, एंड यू नो इट गिव्स थिंग्स ऑर्डर एंड इट हेल्प्स. एंड द मेन थिंग इज ये डॉक्यूमेंट तो चले बन गया, सो बन गया. इस डॉक्यूमेंट को बनाने के लिए जो मैं कह रहा था ना, जिस प्रोसेस से आप गुजरते हैं, तो आपकी सोच और आपकी यू नो सर में बहुत But when we did this, when we completed it, all three of us felt much more relaxed. I think that was the main thing that came out. कि हम एक ज़हनी सुकून, जो कि हमें एहसास नहीं था कि क्योंकि वो दिमाग के पीछे होती हैं चीजें, वो हमेशा होती हैं, वो सताती रहती हैं. But after doing this, you know, all of that just cleared away, and we said कि यार भले अगली जनरेशन उसको पढ़ेगी नहीं, कोई बात नहीं, हम सुकून से हो गए. एंड दैट वाज आई थिंक द मेन एडवांटेज दैट केम आउट ऑफ दिस. सॉरी, तो अब आप बताएं, कोई आपके ज़हन में सवाल या नहीं? जी I just have a query about your family business. Is there how much involvement there is of people in your family, whether they are daughters or daughter-in-law? Oh, okay. The next generation. Iswa, my brother's daughter, she abhi to unfortunately had to move away. She was very good with finance. America se padh ke aayi thi bahut saal pehle, and she actually joined us and eventually became the CFO of the group. But her husband had to move to Malaysia, to wo to chale gayi Malaysia. हाँ, और सॉरी, इस कॉन्स्टिट्यूशन में एक बहुत इम्पोर्टेंट सेक्शन है जो आपके सवाल से रिलेटेड है, दैट इज एम्प्लॉयमेंट एंड डीलिंग्स विद इन-लॉज. दामाद है, अब दामाद साहब को कारोबार में लाना है कि नहीं लाना, ठीक है. हमने बड़ा क्लियरली लिखा है कि मैं फॉर एग्जांपल अगर दामाद है तो वो एज एन एम्प्लॉई नहीं, यू नो, बिकॉज दिस टू कॉम्प्लिकेट. हाँ, दामाद के पास अगर कोई स्किल सेट है एज अ बिजनेस पार्टनर, जो कि हमने किया, एक हमारे भाई के जो दामाद हैं वो यूज्ड टू वर्क फॉर, इनफैक्ट दैट कंज्यूमर प्रोडक्ट डिस्ट्रीब्यूशन बिजनेस वाज स्टार्टेड बिकॉज ऑफ दैट, बिकॉज ही वो प्रॉक्टर एंड गैम्बल में होते थे. वो आए, उन्होंने हमें ज्वाइन किया एज अ 25% पार्टनर, एंड ही पुट इन मनी एंड वी स्टार्टेड अ न्यू कंपनी. हम तीन भाई 75%, वो 25%, और वो उस कंपनी को चलाते थे, वो चले गए दुबई. बट सो दैट्स हाउ दैट बिजनेस स्टार्ट. सो यस, एंड इन अ बिजनेस इन अ पार्टनरशिप वे, यस. बट एम्प्लॉयमेंट कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा है कि नौकरी नहीं भाई. एंड व्हाट अबाउट द डॉटर इन लॉज? डॉटर इन लॉज देयर इज ओनली वन, बिकॉज द अदर टू सन्स नॉट मैरिड. आई हैव अ डॉटर इन लॉ हु डज हर ओन थिंग, थैंक गॉड. शी डज स्पोकन वर्ड उसका वो है, वो एक एनजीओ नुमा चीज है, एंड शी एनकरेजेस छोटे तो नहीं, मतलब 18-20 ईयर ओल्ड्स, एंड दे जो भी वो लिखते हैं, शी हैज दिस थिंग वेयर दे कैन कम आउट स्टेज एंड रीड आउट देयर पोएम्स एंड देयर वर्क्स एंड पीपल लिसन टू इट. सो या, शी डज हर ओन, बिकॉज उसमें जैसा मैंने कहा वो पेचीदा चीज है. तो हमने उसमें ये लिखा है कि भाई ज्यादा से ज्यादा कोशिश करो कि दामादों को
ना ही आए तो अच्छा साफ बात तो दैट आई होप दैट आंसर्स योर क्वेरी लाइक यू स्टार्टेड के फैमिली मेंबर्स में जो सबसे तीन इश्यूज होते हैं एंड प्राइमरी वाज अल्फा मेल वाली बात It took you 5 years to convince your family, and so what was the turning around point where you were able to convince them to come up with a family constitution and all? Oh, actually, there wasn't one epiphany ka moment. okay, it was just a slow process. I mean, I kept talking to them. Ki dekhen iska maqsad samjhe ye kyun hai, kya hai, and just talking about these masail. Ki ye masail aayenge, theek hai na? Abhi to chale. जो नेक्स्ट जनरेशन है वो हैंड्स ऑन इसका काम उसने संभाला ही और ये कि अगर इस किस्म की चीज़ होगी तो नो देयर विल जस्ट बी क्लैरिटी एंड आहिस्ता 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 इवेंचुअली दे सेड नहीं दिस इज आल्सो द आवर एडवाइजरी काउंसिल उस वक्त तो खैर इट वाज़न्ट अ फॉर्मल एडवाइजरी काउंसिल वो तो वैसे ही हम मशवरा करते थे एक दो लोगों से बोलो तो उन्होंने भी कहा कि नहीं यार ये अच्छी चीज़ है इसको देखो अगर ये कर सकते हो ना तो कर लो तो देन दे सेड अच्छा चलो Let's give it a crack. Let's see क्या करना है. So it was there was no one you know जहाँ जाके they kind of converted to this idea. It was slow. क्योंकि देखे when they एक तो तेज तो है हमारे भाई समझ तो फौरन गए कि भाई क्या चीज है क्यों है कैसे है लेकिन I think there was a hesitation कि यार ये जब हम बैठेंगे तो ये अंदर की बातें ये कैसे सब करेंगे और यू नो हिचकिचाहट होती है यार अच्छा चलो करेंगे अच्छा फिर कभी देख लेंगे अच्छा यू नो काइंड ऑफ बट इवेंचुअली वी गॉट अराउंड टू एंड लाइक आई सेड इट रियली हेल्प्ड अस सो बेसिकली व्हाट मेड यू रियलाइज दैट यू नीडेड द कॉन्स्टिट्यूशन फर्स्ट ऑफ ऑल इनिशियली ओह वी बिकॉज व्हेन इनिशियली जब मैं गया था और वहाँ मैंने जो बात की लोगों से वहाँ जो जैसे मैंने कहा इनिशियली जो था ये लीडिंग द फैमिली बिजनेस इसमें कई खानदान के लोग थे एंड अ लॉट ऑफ देम वर इनटू देयर 16th जनरेशन 15th जनरेशन एंड दे ऑल सेड के नहीं दिस एंड दे ऑल हैड कॉन्स्टिट्यूशंस एंड दे सेड के ये हमें बहुत फायदा हुआ इसका और हमारे हिसाब से अगर हम ये ना करते तो शायद हम यहाँ तक ना पहुँचते सो दैट got me thinking ki acha okay we're not at that stage but we will go into that and so also if no say no family member wants the next generation wants to come and work theek hai na mera beta hai wo bilkul aur cheez kar raha hai theek hai usne khud wo aajkal ki duniya mein ho sakta hai hum to soch bhi nahi sakte the aisi cheez ka usne crowdsourcing karke ek wo hai platform called kickstarter on the internet He raised money on the internet out of thin air, seriously. And he's got his money and he's starting something, he's doing something. वो कहता है भाई मुझे chemical नहीं बेचने. Okay, fine. ठीक है वो ये नहीं क्या अगर कोई भी नहीं आया तो फिर हम क्या करें क्या हम उस वक्त बैठ के सोचेंगे कि यार ये तो गड़बड़ हो गई कोई बच्चा ही नहीं आ रहा यार अब क्या करें तो उसके लिए भी अभी से कि ठीक है because like I told you I came across family businesses where there are 200 family members, none of them work in the company. They still manage to own that company and they still manage to oversee its functioning. But isme koi kaam nahi karte. To aisi situation hum kya aisa kuch kar sakte hain? Uske liye structure kya karna hoga? Hamara Kamling ji. First of all, I really want to credit. Bahut hi stressing process ko aapne aise banaya jaise bahut appealing aur interesting ho. Oh, but it seems so easy. It's not easy. It wasn't, like I said, it's a trial by fire. But you spoke as if, you know, very interesting work. So, well done. Second thing is, jo abhi aap baat kar rahe the, I had the same question. I've done my MS on family businesses. And most of the family businesses I've seen after second generation, there's a split. और बच्चे जो है या तो इसमें काम नहीं करना चाहते काम नहीं करना चाहते या बाहर चले जाते हैं जो कि नॉर्मल ट्रेंड है So one of the family businesses that I worked with had the same problem. The father and the mother were in the business. They were Bori families, and उनकी तमाम जो बच्चे थे वो बाहर चले गए थे बेटा या बेटी. Now they were in a fix. कब किसको handover करें? आपने काफी अच्छा family constitution के touch किया. The only question that I had was, let's assume if three of the sons decide not to, as you were actually reaching that point,
what does your constitution say? Because from the beginning we've been saying that if ARF ka member hoga, to business share honge. Chale, aap employee to kar lenge usko, lekin you also know a particular person would work for you for a point in time being employee. Yeah. If he is confident, he will move. And if you don't have business in your you would want that person to be there for the longer run. So have you had any, you know, processing? There is no clear guideline, I'll be honest, in the government. But constitution ka ye bhi, haan, badi zaruri cheez main kehna bhul gaya ki please remember it's a living document. Yeah. It's not a document ke jo aapne ek dafa bana diya aur phir, it's a living document, it has to be updated, it has to be added to, it has to be, ab jaise hamari retirement policy shuru mein kuch aur thi, humne badal. So, to answer your question, is waqt usme clear is pe guideline nahi. We have started thinking along these lines. Because the children are now in their 20s and some, a couple of them are in their 30s. So, हम ये कर रहे हैं दो तीन एक तो हम ये कर रहे हैं जो बड़ी मुश्किल से अगेन ज़हनी तौर पे उसके लिए हम तैयार वो ये कि जो हमारे अलग बिजनेस एरियाज हैं उन बिजनेस एरियाज के हैं चीफ एग्जीक्यूटिव्स हैं समझ लें या चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर्स एज वी कॉल वी आर नाउ एंड दोज वंस हु बीन विद अस फॉर अ व्हाइल वी आर नाउ बिल्डिंग इन अ काइंड ऑफ स्मॉल शेयर होल्डिंग फॉर देम गोइंग फॉरवर्ड एज एन इंसेंटिव एज अ परफॉर्मेंस इंसेंटिव ठीक है ताकि फिर गोइंग टू दैट सेम फॉर्मूला के भाई 75% हम तीन और 25% जो उसको चला रहा है वो 25% ताकि उसका अपना स्टेक होगा तो फिर यू नो वो चला मगर ये अगेन दिस ट्रांजिशन आल्सो टुक अस टाइम टू एक्सेप्ट बिकॉज़ माय एल्डेस्ट ब्रदर वाज यूज्ड टू से नहीं यू नो ओनरशिप नहीं किसी और को सवाल ही पैदा नहीं मगर अब क्योंकि नजर आ रहा है कि भी क्या क्या करेगा So that is something that tentatively working towards doing that also ideally taki hum agar wo successful nahi hota model to phir you keep trying evolving see ki theek hai professionals chalaye aap unko phir ye ki another discussion I had very recently I said chalo agar koi bachcha nahi aata karobar mein to kam se kam bachchon ko ye to train karo ki karobar ko oversee kaise karte hain kis cheez ko dekhte hain usme ठीक है ना कि ये रेशियोज क्या होते हैं ये क्या होता है वो क्या होता है डेट इक्विटी क्या होता है कम से कम अगर वो कारोबार में काम ना करें तो कम से कम वंस अ ईयर ट्वाइस अ ईयर फोर टाइम्स अ ईयर दे कैन सिट विद द मैनेजमेंट एंड एक्चुअली गेज हाउ द बिजनेस इज डूइंग दे डोंट हैव टू डू इट देमसेल्फ बट यू हैव दे हैव टू बी ट्रेन्ड दे हैव नो क्लू तो दैट इज समथिंग वेयर वी आर वर्किंग कि आप डैशबोर्ड बना के उनको दे दें कि देखो ये सुई जो है ना ये डेट की ये 40 रुपए नहीं जानी चाहिए 40 ऊपर जाएगी तो फंसोगे ये चीजें तो उनको सिखा दी इक्विटी 60 होनी जो हमारा फलसफा है 40 डेट 60 इक्विटी तो यू नो स्टफ लाइक दिस कि क्रेडिट बाजार में दिया हुआ है तो कम से कम मेजर इट अगेंस्ट नंबर ऑफ डेज सेल मेजर इट अगेंस्ट समथिंग ओके एंड इट शुड नॉट एक्सीड दीज लिमिट्स एंड ओवरड्यू पैसे जो वो कहाँ जा रहा है उसका ग्राफ कम से कम ये तो देखना ना कि ऊपर न जाए नीचे जाए वगैरह वगैरह वो सिखाना पड़ेगा But like an asan, it's not easy. Banda karta asan thi. Asan nahi hai. Janab bina. Sir, aapne jaise zikr kiya aapke mohtaram bade bhai ne jab faisla kiya ki citizen foundation banani hai. To bahaisiyat khandan aap logon ki kya feelings thi aur aap logon ne usko kitni support ki? Bhai, hamari bahut unke saath ek tamannaein thi aur achhe achhi feelings thi. Actually, he वो हुआ क्या था ये बैठे अपने तीन चार दोस्तों के साथ तो इन्होंने कहा कि जी ये जो बच्चे हैं सड़कों पे नो ये कोई भीख मांग रहा है कुछ कर रहा है कोई ऐसे आगे पीछे इनको आइडियली स्कूल में होना चाहिए तो बड़ी ज्यादा स्कूल नहीं जाते खैर वहां से वो शुरू हुआ सो पहले तो इन्होंने कहा कि हम ऐसा करते हैं सब एक एक स्कूल बनाकर अपनी तरफ से और फिर हम जाके ना लोगों से कहेंगे कि हमारी मदद करें पहले हम खुद तो करें ना इसको करके दें और पांच स्कूल बना दिए उसके बाद खैर वो इदारा चल पड़ा अब तो खैर 20 साल हो गए कितने साल हो गए और इवेंचुअली उन्होंने फिर एक साहब रखे जो उसको चला रहे थे अब वो जो थे वो चले गए तो अब जो ये फाउंडर थे तीन चार इन्होंने लिटरली पर्चियां डाली ठीक है ना पर्चियां डाली कि उसको अब भाई अब जब तक दूसरा चीफ एग्जीक्यूटिव नहीं आता तो उसको चलाएगा कौन तो वो हमारे भाई साहब की पर्ची निकल आई
तो वो हमारे पास आए बड़े भाई और मेरे पास एंड ही सेड कि देखो आई नीड और उस वक्त ही वाज हैंड्स ऑन इन द बिजनेस एंड ही सेड आई नीड 6 मंथ्स ऑफ एंड वी सेड व्हाई ही सेड बिकॉज आई हैव टू रन TCF till we find a replacement chief executive. So he said okay. So he said कि यार ये है तो okay. 6 महीने जाएं अब अच्छा काम है बहुत नेक काम करने जाएं. अब वो 6 महीने गुजर गए. 6 महीने गुजर गए तो वो हमारे पास आए और उन्होंने कहा यार मुझे 6 महीने और चाहिए हमें मिला ही नहीं कोई. तो हम ढूंढ रहे और ढूंढ रहे थे बाकी. He said, I'm ढूंढ रहे हैं, we haven't found anyone. Said, okay, fine, no problem. उसके बाद हमने वो हमारे पास नहीं है और हमने पूछा भी नहीं उसके बाद उससे. He never came back. No, he did, but now आजकल he is chairman again because वो they take turns. मैं उनका बहुत वक्त TCF में लगता. मैं तो कुछ भी नहीं करता है TCF के लिए. मुझे वो कहते हैं जो बाकी founder हैं कि तुम्हारा सबसे बड़ा कंट्रीब्यूशन TCF को है अतीत रियाज क्योंकि तुमने उनका डेस्क संभाला तो वो यहाँ आए बट इट या इट टेक्स अप अ लॉट ऑफ हिज टाइम दैट्स ऑल ही डज बिकॉज़ अब वो अच्छा यू नो इट्स पता नहीं 1400-1500 स्कूल हो गए हैं 2.5 लाख बच्चे हो गए हैं कुछ ऐसा प्लस नॉट जस्ट दैट इट द मैं तो सोच सोच के मुझे घबराहट होती है कि दे नीड मनी टू रन दिस एंड दे नीड एवरी ईयर नीड अबाउट $25 million नॉट अ स्मॉल अमाउंट ऑफ मनी टू रन दिस सर्कस एज आई कॉल और वो सिर्फ लोगों और अल्लाह का शुक्र है लोग दे देते हैं पैसे आए हैं बट उनको कलेक्ट करना हर साल इट्स नॉट इजी It's very difficult, like when children come along, our family business is by definition. And unlike you all, I'm a daughter-in-law. Okay, fair enough. Very unfortunate. No, it's not. The thing is that, you know, there's a sense of entitlement. You said that will not hire your children or, you know, your nieces and nephews if they're not qualified. Yeah. So if they are people who are not qualified, but they are part of the family, yeah. And they have a sense of entitlement, and like you pointed out, हमारे यहाँ की खवातीन पाकिस्तानी बेटे जो होती हैं, मेरा बेटा छोड़ दिया, उनके चार बेटे हैं, मेरे दो हैं, चार बेटे कर लेंगे, so the thing is how do you think we should address that when your child is incompetent, you know? Then you have to find you can't first of all you can't Tell that child you're incompetent. ठीक है ना तुम जो ना बिल्कुल नानजार और बिल्कुल बेवकूफ हो तुम्हें हम नहीं करते यू कांट डू दैट यू जस्ट हैव टू फाइंड एंड इफ दैट चाइल्ड वांट्स टू वर्क इन द बिजनेस नहीं बट यू सी द चाइल्ड इज डेट्रिमेंटल टू द बिजनेस या बट देन यू उसको आप ऐसी चीज ना पकड़ाए ना कि वो जो तोड़े तो उससे नुकसान हुआ नहीं तो किसी यू नो यू कांट हैव अ टनल विजन यू नो आई नो देयर इज समवन हु सेज इसको निकालो उसको काटो ये ऐसे कर रहा है तो यू नो यू कांट हैव देयर इट डिपेंड्स ऑन व्हाट काइंड ऑफ रिस्पांसिबिलिटी यू गिव दैट यू हैव टू थिंक अबाउट व्हाट काइंड ऑफ रिस्पांसिबिलिटी इफ यू मेक हिम और हर चीफ एग्जीक्यूटिव इन यू नो कि ये सब के बाद फिर तो आप फंसेंगे तो फिर आप उसको कोशिश करेंगे ऐसी जिम्मेदारी दें जो अनलेस वो कहे कि नहीं जी मेरा हक है ये मेरे वालिद की कंपनी है और मेरा तो मतलब ये मेरे दादा की कंपनी है एंड आई हैव अ राइट टू रन इट देन यू आई डोंट नो इन्वॉल्व अ साइकियाट्रिस्ट टू समथिंग एंड सिट विद दैट बट इट्स नॉट इजी नॉट इजी जस्ट फर्स्टली आई वांट टू से थैंक यू फॉर बीइंग हियर आई मीन एनी मोर वेलकम Your time is more important than us because we listen to all these lectures on YouTube. और मेरा तो एक आदमी का टाइम है आपका तो collective time है आप सोचें आप सब अपने एक एक घंटा जोड़ें तो कितने घंटे हो जाते हैं भाई मेरा तो एक ही घंटा है. Thank you. And secondly, the question is because most of the family businesses have these kind of rules, but it's not only on the papers. So to bring it on the papers is really kind of a tough job to do. And what you have done was, excellent. I mean, I can see it, and I'm thinking that my family business to do something like this.
to put something on the paper and... Okay, fair enough. But the question I had, like, in the future, about the amendments of this constitution, I mean, who will be responsible? Okay, yeah, fair enough. Look, at this time, as we said, its custodian we are three. Then, actually, the owner's board is the custodian of this. Whoever is sitting on the owner's board will then can amend it by consensus. That's no issue. And like I said, it's a living document. It has to be amended. And you have to keep revisiting it. Because you have made it in your almari, you will forget it for 1 month. 2 months बाद तो और ही भूल जाएंगे तो आपको purposely इसको revisit करना पड़ता है इसको देखना पड़ता है हम जो अपनी quarterly meetings करते हैं या half annual meetings करते हैं उसमें हम रखते हैं कि यार चलो एक इसका section दोबारा सिर्फ एक section निकाल के ना उस meeting के लिए पहले से भेज देते हैं ये दोबारा पढ़ के आइए आपके घर में अभी भी ठीक है तो चलो इसको ऐसे ही छोड़ देते हैं तो क्योंकि सारा constitution हर दफा कोई नहीं पढ़े तो यू हैव टू कीप एट इट You have to keep that. And there are certain rules for the owner's board as well, like who will be at the owner's board? Yeah, the owner's board mein, yes. The owner's board ka main aapko wo chala ke wo dikha deta hu. Ke owner's board mein kaun hoga. Basically, because we have three family, theek hai na, so agar, aur phir wo jo branch hai, wo recommend kar de ki hum owner's board pe kisko bithane ke aate hai. हो सकता है वो कहे नहीं हम अपने भाई को नहीं हमारी बहन बैठी हो शी कैन बी ऑन द ओनर बोर्ड फाइन नो प्रॉब्लम बट वन रिप्रेजेंटेटिव फॉर मी सो आइडियली देयर विल ऑलवेज बी थ्री पीपल एक सवाल ये है कि शुक्रिया क्या था कंपेटिबिलिटी बड़ी एक इशू रहती है फैमिली बिजनेस के अंदर हर किसी का माइंडसेट अलग है एक भाई का दूसरे भाई से अलग है और खासतौर पर जब जनरेशन में आ जाता है मतलब आपके वाले साहब और आपके भाई तो किसी चीज़ पे कन्विंस करना किसी चीज़ पर बताना कि प्लानी इन्वेस्टमेंट है बहुत अच्छी है यहाँ पर पे बैक बहुत अच्छा है उस पर हम जाना चाहिए खासतौर पर जब वाले साहब डायरेक्टली इन्वॉल्व हों उनको कन्विंस करना हमारे हमारे उसमें वो है कि अब्बा के सामने बात नहीं करनी है पीछे रहना है पहली बात तो आप ये देख लें कि हर एवरी सक्सेसफुल बिजनेस में मैंने जो देखा थिंक्स के हिज वे ऑफ थिंकिंग इज राइट ठीक है बिकॉज वो कहता है कि यार अगर मेरी सोच ठीक ना होती तो मैं यहाँ तक कैसे पहुंचते हम मैं कामयाब हूँ तो मैं जैसे सोचता हूँ ना वो मैं ठीक सोचता हूँ इसको नहीं पता मैं मुझे बेहतर और वो हर जगह अपनी सोच जो है ना वो कराता है यार ये एडवर्टाइजिंग एजेंसी से आया ना इसने तो आज तक एक माल नहीं बेचा जिंदगी में इसको क्या पता है अब मैं बताता हूँ इश्तेहार कैसे बनाता हूँ मुझे अपना एटसेट्रा एटसेट्रा सो एंड विद आवर कल्चरल थिंग एंड इट्स नॉट ईजी कि आप कि अगर वो रिलेशनशिप नहीं है वालिद से जिसमें कम्युनिकेशन इज रिलेटिवली ओपन देन इज नॉट इजी आप भेज के चाहे वो फिर ये कि वो भी हो सकता है बुरा मना क्या इसको क्या हो गया आज तक तो बोला नहीं आज ही कह रहा है कि मैं जो मैं ऑप्शन बता रहा हूँ सही नहीं है पैसा मान लगा मुझसे ज़्यादा किसको क्या पता पैसा काट रहा मैंने लगा और ये कह रहे हैं कि जी आप टी आर जी के शहर खरीद मतलब ये तो इट्स नॉट इट अगेन डिपेंड्स ऑन योर इंटरपर्सनल रिलेशनशिप विद योर एल्डर्स और साइमल्टेनियसली रिस्पांसिबिलिटी की बात करें फैमिली बिजनेस में ये होता है कि सबकी सब रिस्पांसिबिलिटी है सब ने सब काम करना है छोटे बिजनेस की बात कर रहा हूं तो आप लोगों ने कैसे उसको इनिशिएट किया कि इसकी ये रिस्पांसिबिलिटी है इसकी ये रिस्पांसिबिलिटी एंड नोबडी इज गोइंग टू हां दैट देखिए वो भी होता था पहले क्या होता था जब उन्होंने मुझे पकड़ाया कई साल पुरानी बात कर इसको ऐसे तो फिर इवेंचुअली आई हैड टू टेल देम कि देखें बात सुनो इफ यू वांट मी टू रन द बिजनेस बट एग्जैक्टली द वे यू वांट इट तो ऐसे तो नहीं हो सकता आप खुद चला रहे ठीक है ना आई एम मी योर यू मैं ये नहीं कह रहा कि मैं जानती हूँ लेकिन मैं वो चीज बिल्कुल आपकी मर्जी के मुताबिक हर चीज अगर आपको करानी है तो आप एक मैनेजर रख लें
उसको सुबह हिदायत दे दीजिएगा कि यार देखो ये ऐसे करना है, वो वैसे कर देगा, ठीक है ना। तो ये तो नहीं हो सकता कि आपके आप मेरे कंधे पे से देखना तो बंद करें ना पहले, बजाय इसके कि हाँ इसको इसको यहाँ कर दो, अरे एक मिनट इसको हाथ नहीं लगाना इसको, यू नो ऐसे ऐसे तो नहीं होता, ठीक। सो इट आई हैड टू नॉट कन्फ्रंट बट हैड टू से कि भाई हाँ। तो फिर जो आपका सवाल था रिस्पॉन्सिबिलिटीज, उसमें भी बिन लकी कि हमने जो भी रिस्पॉन्सिबिलिटी बांटी है तो फिर उसमें हम वो नहीं करते एक दूसरे के उसमें दखल, अनलेस वो कहेंगे यार आओ बताओ मदद करो, या आप उनसे कहेंगे यार आप आए मैं फंस गया मैं मदद कर दे फाइन, वरना नहीं। क्योंकि वो मैं दफ्तर वालों को भी कहता हूँ भाई देखो एक टीम के दो कप्तान तो नहीं सकते, दो कप्तान होंगे तो मुसीबत होगी। तो अभी भी कई दफा होता है ऐसे कि यार वो हमने इनसे पूछ लिया था अरदीप साहब से तो हम ये दीवार काली कर रहे हैं मसलन, तो मैंने कहा आपने पूछ किया काली के लिए आप क्या कहते हैं ये ठीक है, मैंने कहा नहीं अब वो आप काली कर आप कर, ठीक है मैं आपसे कहूंगा नहीं इसको सफेद करो, फिर आप उनसे जाकर कहूंगे जी वो तो कह रहे हैं सफेद करें आप कह रहे हैं काली करें, तो फिर तो वी डोंट फाइन प्लस एंड भी मोटा मोटा देखें लाइक I know okay, one of my brothers, his responsibility is government relations, for example. Well, that's his thing. कोई उसका मसला होता है। मेरी जिम्मेदारी है फर्ज करें माल बेच के पैसे लेके आना, तो उसका कोई मसला होता है तो मुझे कहते हैं वो खुद उसमें कूद के वो नहीं करते। So that way it's good. Sorry, हाँ। Based on your experience, what do you think like? This family constitution is a must for all the families or what? No, there are families that have not made this, not a must. I just, it's only because we went through it, because we did it and we found it very helpful. The process itself of coming up with it, we found very helpful. And after we made it, like I said, we felt quite relaxed in a way. So it helps. ये कोई वो नहीं है मैजिक वॉन्ड या फार्मूला के भाई ये नहीं करोगे तो बर्बादी बर्बाद नहीं ऐसी बात है मेरे पास। But to write it down and to spell it out and put it on paper is maybe the way forward because there are बहुत सारी changes down the line आ जाती हैं brothers में जब वो close होते हैं या कम छोटा group होता है तो चीज़ें ज़्यादा transparent होती हैं और understanding ज़्यादा बेहतर होती है और communication भी बेहतर होती है when you move on from एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी से तीसरी पीढ़ी तो फिर उस वक्त वो चीज़ें और वो values जो हैं मुझे प्रिटन डाउन नहीं होती तो वो तो आई थिंक दैट्स माय एक्सपीरियंस इज कि राइटिंग डाउन इज हां इट्स मच बेटर फॉर्मलाइज इट हेल्प्स इट्स बट देन इट्स फैमिली बिजनेस में मेरिट और डीमेरिट्स बता दे थोड़ा मेन पॉइंट मेरिट और डीमेरिट देखिए मेरे हिसाब से मेरिट ज्यादा है पहली बात तो ये कि इट्स ब्यूरोक्रेसी कम होती है आई थिंक फैमिली बिजनेसेस कैन टेक डिसीजंस फास्टर एंड मोर इफेक्टिव डिसीजंस प्लस डिसीजंस लोग इतने ज्यादा इतना क्वेश्चन भी नहीं करते तो पूरी ऑर्गेनाइजेशन जो है ना वो कह रहा है भाई सेठ ने कह दिया ये करना है ठीक है ना करना है वो ये नहीं हो रहा होता क्या इसने ये करो ये प्रेजेंट करो इसके काउंटर आर्ग्यूमेंट प्रेजेंट करो वगैरह वगैरह That is definitely a merit. Demerits must be apart from the potential for strife in the family. It all can also again hamper growth in a way that the business leader jo hai wo ek mindset ke aur wo nahi usse aage badhna chahte ya nahi किसी एक जैसे ये कह रहे हैं इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी आज जेन्युइन अच्छी है बट वो नहीं वो कहते हैं नहीं मेरे फलसफे से नहीं मैच होता या मेरे हिसाब से ये ठीक नहीं और बस हमें इतना काम करना है उससे ज़्यादा नहीं करना बच्चे हो सकता चाहते हों कि यार इसको आगे बढ़ाएं ये करें तो आप वहाँ पर फंसते भी फैमिली बिजनेस
Again, depends on situation. The situation, the size of the business, the complexity of the business, how, you know, what your systems are, or lack thereof. So, but I think the merits outweigh the demerits. Questions, and you started thinking about family business governance. So I'll ask you the second last question, followed by Sheikh Ali Saab, the last question for the afternoon. My question is related to Muslim inheritance law. Yeah. How does that, how do you accommodate for inheritance law within the family constitution? What happens when a family member, be it the founding member or any other family business member, passes away? How does that, how do you account for that? Again, it's not a great question. It's not Alik Saab mujhse bahut behtar is pe comment kar payenge. Again, one, after you die, then jitna mujhe pata hai, I think you can leave behind instructions for 1/3 of your wealth, chale, 30% of your wealth. Baki jo hai 70 ka to prescribed formula hai, to aap kuch nahi usme, koi masla nahi hai, total clarity hai, no problem. Wo to us formula ke tahat pad jayega. 30% ka instruction chhod jaye ki bhai ye. Haan, before your death, theek hai na, you can, yes, gift stuff while you are alive. Ab to humne yahi aapas mein yahi faisla kiya tha ki yaar koshish karenge ki zindagi mein agar bachchon ko kuch de rahe hain to barabar koshish karein ki barabar barabar de rahe, theek hai na, ye nahi hai ki aur bas baki आप जब गए तो आपका मसला ही खत्म हो गया, उस वक्त तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है मेरे हिसाब से, ठीक है ना. बट इट्स नॉट, इसमें कोई वो नहीं, इस कॉन्स्टिट्यूशन में कोई वो नहीं. सर, आई हैव, आई जस्ट वांट टू, आई हैव सीन, इट्स माय एक्सपीरियंस, आई हैव सीन लॉट ऑफ फैमिलीज, दे हैव गॉट द कॉन्स्टिट्यूशन अमंग देम. And I have seen these families when they are getting separated from one business, because naturally when the peoples grow, I mean families grow, yes, and that helped a lot. In my opinion, in I have seen a couple of families, when they are separated, there's no issue. Who is going to be the CEO, who is going to be the CFO, who is going to be the chairman? It went all smoothly. Nobody, even any third person didn't came and said, listen, you are doing the wrong thing. Okay. Normally it happens, especially in family business. Yeah. If there is something, yaar ye to ye kar raha hai, wo to wo kar raha hai. This bullshit comes a lot, yeah, especially yeah. in family business. Yes, of course. Not if you are doing it. Even I'm running the business and I'm at the head of the family. I'm doing the things in the same scenario the way you did. And this is the reason why. One thing. Second thing, I just wanted to ask you one question that you said down the road when you have the professional and you have to give them some equities. Mm. Do you think we should keep some restriction on their equity? First of all, it should be the either they're going to invest something in the company or it will be or what? And secondly, after some time, they said, okay, fine, I don't want to be the part of the company. Then what about their equity? Yeah. Will it be transferable to somebody else or it has to be surrendered to the company? Yeah. Because this is the biggest question. No, that's very good. Because you know, today my company shareholder, let us say it's 100 rupees. Tomorrow my company grows and grows and it goes to 500 or 1000 rupees. And the guy said, Jekhani sahab, I'm going to Salaam Alaikum. Okay, fine. So, I'm going to sell it to somebody else. And you know, if you are holding a single share, yeah, you have right to be in the AGM and you have yes. right to question yes. the chairman and yes. the CEO. Of course. We have gone down this and we are thinking of doing this from next financial year. We haven't said anything to anyone. It's a long road. There are a lot of points and valid things that we have to sit and make it. One, we have made a small gap, let's go, maximum of say 25% outside the family in 75%. But that's a mota jhatka. Iske hame, we'll have to slice and dice it. We'll have to come up with things like this and then decide, achha, kya hoga? You know, ke wo aapke, agar wo 25% company ka malik hai aur jaake aapke competitor ko bhej deta 25% share. This is the problem. I know. Uska kya hoga? You know, the company I am running, when it was at, there was one CEO. They granted him that we will give 5% of the shares. Yeah. But during their tenure, company never made a single penny. Okay. So there was no question and then he left and everything. Otherwise,
If he would have been there today, it would have been a pain in my neck. Yeah. But also, I mean, you can come up with anything. You can say, if you leave, you'll have to sell the shares back to the family. And leave, you can't take the shares with you if you leave the company. For example, General. Can I add please, to the same point? Because being from the same family business, we can have a restrictive clause as well, as we said, and we don't have a mindset of class of shares. Like in USA, there's no voting right. In Pakistan, we don't have the class. So we can introduce this kind of class. This is only for your contribution, being an employee. You don't have any right to vote. You don't have any right to be a participative on the board. Yeah. And you can't even sell it without permission of the board. So there can be clause which can be. Yes. But I think in corporate law we have got these type of clauses. Different type of shares. But in fact we are not implementing it. We have got the corporate law. Just to add on, if you're putting so many clauses and restrictions, you are breaking the incentive. Our purpose or your purpose is to give them incentivize to put in their efforts and grow the business. And for example, if the share value from 5 has gone to 5,000 rupees, isn't that his contribution is part of it? So if you are even paying off 5,000 rupees a share, and I have a living experience, that is in a part, and you're giving 5,000 rupees and you're paying back, is the true incentive which motivates your other people who are coming in. Hey, wo itna lekar gaya. So you're not breaking a promise, you're not doing that, but you're demonstrating and enhancing your HR policies and making the whole lot of maybe how many people you are who are looking at that, incentivizing those business. Now, if you want to give your ownership to the business, the people who are working for you, we are only worried that you have 500 share or 500 share, so then we are not incentivizing. That also, the thing is that, yes, actually you have to weigh this against that. Plus, it also comes from aapki soch kya. अगर आपकी सोच ये है कि यार ये मुझे चुना दुनी लगा देगा, अच्छा इसको मैं रोकूं कैसे, अच्छा अगर इसने ये कर दिया, अच्छा अगर, और अगर आपकी सोच ये है कि यार ठीक है, गुड लक टू इफ ही मेक्स मनी, अल्लाह ताला और दे उसको, खुश रह जाए, ठीक है ना, वो भी गॉड डिक्टेट करेगा कि आप बनाएंगे. Increasing your 75% of the wealth and he will only be increasing 25%. So it depends on how collectively whoever has given 25% is outweighing that part. So it depends on how the family. It's like questions here only. So what do you think will happen in the family? It will be more. Exactly. So, but I think 70% of all businesses in the world are family business. Yes, sir. Something like that. Thank you very much. I'd like to call Dr. Rizar Hussain, Director, Center for Executive Education, IBA, to present the formal vote of thanks. शुक्रिया अमीर रियाज साहब, शुक्रिया आप सब लोगों का. अमीर रियाज साहब हैं वो जिन्होंने के परिमल को हमसे मुतारफ़ कराया और फैमिली बिजनेस का जो सिलसिला हमने शुरू किए वो उस मुलाकात के बाद जो हमारी पहली मुलाकात थी अमीर साहब से उसके बाद से. और जहाँ तक कॉन्स्टिट्यूशन का होना या ना होने का सवाल है तो उसमें ये देखना चाहिए कि बरतानिया का कॉन्स्टिट्यूशन लिखा हुआ नहीं है और पाकिस्तान में कॉन्स्टिट्यूशन लिखा हुआ है. परफॉर्मेंस जो है ना आप समझ सकते हैं कि सब तक है. तो ये डिपेंड करता है, वो गालिब ने कहा था ना कि जानता हूँ सवाब तात जहद पर तबीयत इधर नहीं आती. तो यहाँ पर मसला ये है कि क्या होता है. और अमीर साहब और रहमान साहब जो हैं ये वो लोग हैं जिनके लिए शेर इकबाल ने कहा था कि जो आलम ईजाद में है साहिब ईजाद हर दौर में करता है सवाब तवाब तुम का सम्मान. थैंक यू वेरी मच. थैंक यू. आई लाइक टू रिक्वेस्ट खलीकुर रहमान साहब, डायरेक्टर फिरोज 1888, विजनरी एंटरप्रेन्योर एंड द फोर्स बिहाइंड फैमिली बिजनेस, please sir come up on stage to present this plaque along with Dr. Rizar Hussain to Ameed Riaz sir. Thank you. Neighbor ka hote hain bahut.
आए हमारे खुद ये हमसे मतलब जो वो दीवार है ना बढ़िया बस इतनी दूर रहते लेकिन मुलाकात क्या होती विच इज सैड ओह थैंक यू और बाकी सवाल के जवाब देना वो चाहिए Please join us for tea on the 11th floor. Thank you very much for coming. Assalamu alaikum.